बाप और बेटे के अटूट प्रेम के बीच कैसे एक शेरनी ने हमेशा के लिए फूट डालकर करने लगी पूरे जंगल पर राज। जंगल बहुत खुशहाल था। शेर और शेरनी जंगल पर राज कर रहे थे। शेर और शेरनी का जीवन बहुत खुशी से गुजर रहा था। सब बहुत अच्छा चल रहा था। शेर और शेरनी को एक बेटा भी पैदा होता है। शेर हमेशा अपने बेटे वीरू को बहादुरी और ईमानदारी से रहने की सीख देता है। बेटा वीरू, 20 सालों से मैं और तुम्हारी माँ ने इस जंगल के जानवरों की रक्षा की है। तुम्हें भी हमेशा इस जंगल को और इस जंगल में आने वाली हर मुसीबतों का बहुत समझदारी से सामना करना होगा और सारी समस्याओं को सुलझाने वाला राजा बनना होगा। इस तरह शेर वीरू को बहादुरी से रहना सिखाता है। एक बार शेर, वीरू और वीरू की माँ शेरनी शाम के समय जंगल का राउंड लगा रहे थे कि कहीं पूरे जंगल में किसी जानवर पर कोई जुल्म तो नहीं हो रहा। और ऐसे जंगल में घूमते घूमते उनको शाम से रात होने चली थी। वो तीनों गुफा की तरफ चलने लगे, लेकिन तभी माँ शेरनी पीछे रह गई। और जब वीरू ने पीछे जाकर देखा तो तब तक माँ शेरनी मर गई थी। माँ, ये कैसे हो गया पिताजी? माँ उठो माँ, अभी तो आप हमारे साथ चल रही थी। माँ उठो ना माँ, उठो, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। माँ, शेर को समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। वह तेजी से दौड़कर देखने लगा कि आखिर किसने किया ये सब, लेकिन शेर को कुछ सुराग नहीं मिला। तब वो वापस वीरू के पास आ गया। शेर जब वहां पहुंचा तो वहां गुलब्याज नामी एक गाय खड़ी थी जो वीरू को दिलासा दे रही थी। होनी को कौन टाल सकता है बेटा वीरू? तुम्हारे माँ और तुम्हारे पिता ने कभी किसी का बुरा नहीं किया। चुप हो जाओ बेटा, तुम्हें अब और भी मजबूत बनकर रहना पड़ेगा, नहीं तो शेर महाराज भी टूट जाएंगे। गुलब्याज गाय वीरू को चुप करती है और महाराजा शेर भी उसकी देखरेख करने लगते हैं। गाय जाकर सभी जानवरों को बताती हैं। सभी जानवर सुनकर बहुत दुखी होते हैं। ये तुम क्या कह रही हो गाय बहन? भला ऐसे कैसे हो सकता है? मैं अभी अभी वहां से आई हूँ बहन। हाय, मुझसे तो वीरू का दुख देखा नहीं गया। अब ऐसे ही बहुत दिन बीत गए थे। महाराजा शेर हमेशा बहुत दुखी रहते थे और वीरू भी अब बड़ा हो गया था। राजा शेर की उदासी देख जानवरों ने फैसला किया कि वो सभी मिलकर शेर की शादी दूसरे जंगल की एक शेरनी से कराएंगे। वीरू के जिद करने पर शेर मान गया और शेर की शादी हो गई एक शेरनी से, जो कि दूसरे जंगल की शेरनी थी। उसके साथ उसका एक बेटा भी आया, क्योंकि उसके पिता का देहांत हो गया था। शेरनी के बेटे का नाम शंभू था। एक बार शंभू, वीरू, शेर और शेरनी गुफा में आराम कर रहे थे। तब शेरनी वीरू पर प्यार दिखाते हुए कहती है, वीरू मेरा बच्चा, मैं कभी तुम दोनों में कोई फर्क नहीं करूंगी। मेरे लिए शंभू जितना लाडला है उतना ही प्यारा वीरू भी है और मैं इससे इतना ही प्रेम करती हूँ। शेरनी की वीरू के लिए प्यार भरी बातें सुनकर शेर भी अब बहुत खुश था कि वीरू को उसकी माँ जो मिल गई। लेकिन यह प्यार वीरू पर भारी पड़ने वाला था। अब शेर राजा को किसी काम से दूसरे जंगल जाना पड़ जाता है और शेर दूसरे जंगल चला जाता है। शेर के बाहर जाने के बाद शेरनी वीरू के साथ बहुत बुरा व्यवहार करती है। वो जो शिकार करके लाता उसे शंभू को खिला देती, लेकिन वीरू कभी कुछ नहीं कहता।